नमस्कार। अगर खांसी सता रही हो, रात को नींद नहीं आ रही है खांसी की वजह से, कैसी भी खांसी हो, मेथी दाने का ये प्रयोग जल्द राहत देने वाला होता है। 5 चम्मच मेथी दाने को रात को 1 गिलास पानी में भिगो के रख दें और सुबह उबाल कर पानी आधा रखें और फिर ठंडा होने पर इस पानी को पी लें। तुरंत राहत मिल जाएगी। 5-7 दिन में तो इस कैसी भी खांसी हो ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा दिन में 2-3 बार गुनगुने पानी से हल्दी और नमक डाल के गरारे करने से गले में किसी भी तरह के इन्फेक्शन को दूर करने में मदद मिलेगी। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, मस्त रहें। थैंक यू।